गाइज, वेलकम बैक टू माई चैनल। आई होप यू ऑल आर डूइंग गुड एंड सेफ एट होम। आज है 23 दिसंबर और अभी 9:30 ऐसे हो रहे हैं मॉर्निंग के। आज हम जा रहे हैं वंडरला। एक्चुअली मुझे यहाँ पे बेंगलोर में आए हुए 5 to 6 ईयर्स हो गए हैं, बट मैं आज तक वंडरला नहीं गई हूँ। ये मेरा फर्स्ट टाइम है वंडरला जाने का, और थैंक्स टू रितिका, क्योंकि जॉय हमेशा कोई ना कोई रीज़न ढूंढ लेता था, वंडरला नहीं जाना, ये नहीं जाना, पर क्योंकि रितिका ने बोला तो वो मना नहीं कर सकता। तो आज हम जा रहे हैं। कौन कौन जा रहे हैं बताती हूँ। ये मेरी मदर इन लॉ हैं, रितिका, मैं और जॉय। वो गाड़ी निकाल रहा है, तो अभी रास्ते में चलते हैं, मिलते हैं, बात करते हैं और देखते हैं आज क्या क्या करते हैं वंडरला में। लेट्स हैव फन। तो अभी हमने लिए मेडिसिन, वॉमिटिंग ना आए जिससे, क्योंकि राइड्स पे जाएंगे तो वॉमिटिंग आने के चांसेस होते हैं, तो वो वॉमिटिंग ना है, इसलिए हमने लिए है मेडिसिन और कुछ एक आधा बिस्किट्स के पैकेट रास्ते के लिए। और अभी चलते हैं वंडरला। हम वंडरला पहुंच गए हैं। अभी कितने बज रहे हैं कितने पता नहीं, अराउंड 12 हो रहे होंगे शायद, 12:29। तो हम वंडरला पहुंच गए। अभी अंदर जाके मैं आप लोगों को दिखाती हूँ वंडरला अभी आफ्टर लॉकडाउन कैसा लग रहा है और कितनी भीड़ है। भीड़ तो है, बहुत भीड़ है, पर कितनी है वो अंदर जाके देखते हैं। जॉय, डर लग रहा है? माँ, भय लगता है? रितिका, डर लग रहा है? मजा आ रहा है, मजा। गाइस, हमने करके आए स्प्लैश राइड। स्प्लैश अभी आप देख रहे होंगे, टी शर्ट चेंज, मेरा भी चेंज, रितिका का भी चेंज, जॉय का भी चेंज। हमने सोचा था हम कोई वाटर राइड करेंगे, एक्चुअली ये लैंड राइड ही है, बट इसमें वाटर का है, जैसे कि आपने देखा। तो वो पूरा हम गीले होगा। ये एक राइड है जो हमने 2 बार किया, तो इसमें हम पूरे गीले हो गए। बहुत मज़ा आया, पूरी थकन उतर गई, मतलब बहुत मज़ा आया। और जो रोलर कोस्टर है, इसका जो वीडियो मैंने डाला है, और ये रोलर कोस्टर में अगर आपको वीडियोस वगैरह चाहिए तो ये आपको एक बैच देंगे, ठीक है? वो बैच लेना मत भूलिए। हम भूल गए थे तो हमें 5 o'clock तक वेट करना पड़ा। हम दोबारा 5 o'clock गए, फिर हमें वो बैच मिला, फिर वीडियो मिला। वो आपको बैच लेके बैठना होता है, तब वो बैच नंबर आप दिखाएंगे तब आपको वीडियो मिलेगा। आप बोल देंगे तो आपका वीडियो लेंगे, पूरा वीडियो आपको मिलेगा।
तो ये रोलर कोस्टर का है, जो कि हमें पता नहीं था, उन लोगों भी नहीं कुछ नहीं दिया। तो जब हम वीडियो लेने गए तो उन्होंने कहा कि बैच चाहिए, बिना बैच के आपको वीडियो नहीं मिलेगा। सो ये चीज़ हुआ। अब खाने पीने का तो बहुत कुछ है, बहुत अभी तक हमने ढंग से कुछ खाया नहीं है, क्योंकि खाएंगे तो उल्टी हो जाएगी। उल्टी की दवाई बिल्कुल भी लेना मत भूलिएगा। अगर आपको मोशन सिकनेस है, तो ऐसे मुझे है, रितिका को है, दोनों को है, तो हम वॉमिटिंग की जो मेडिसिन है वो ले लेके खा रहे हैं और इंजॉय कर रहे हैं। बहुत मज़ा आ रहा है। अभी देखते हैं और क्या क्या करते हैं। सो अब हम आ गए हैं घर। 7:30 पे हम घर वापस आ गए थे। आज का दिन वाकई में बहुत याद रहेगा। बहुत मतलब इतना फन किया आज हमने, इतना फन किया, मजा ही आ गया। अच्छा, कुछ चीजें मैं आप लोगों को बता दूं। यहाँ पे वंडरला में जो कि आज हमने नोटिस किया, भीड़ बहुत थी, बट क्योंकि वीकडेज था तो भीड़ वीकेंड के हिसाब से कम था, पर वीकडेज के हिसाब से बहुत भीड़ था। तो मैं सजेस्ट करूंगी कि जब भी आप लोग जाएं, वीकडेज में जाएं, वीकेंड में ना जाएं, क्योंकि बहुत रश रहेगा, बहुत। और 80% लोगों ने मास्क नहीं लगाया हुआ था। हम लोग 24/7, मतलब ऐसा कह लो आप कि हम सब समय मास्क लगा के घूम रहे थे, बट जब हम राइड में जा रहे थे तब हमने बस मास्क खोला था, क्योंकि उस टाइम बहुत एंग्जाइटी हो जाती है, बहुत ब्रीद ऊपर नीचे होता है, तो उस वजह से। और वीकडेज में जॉय ने जो है ऑनलाइन बुकिंग की थी टिकट की, तो वीकडेज में 900 का था पर पर्सन, और अगर आप वीकेंड में जाओगे तो 1000 to 1100 का टिकट पड़ेगा। हमने ऑनलाइन बुक किया था वंडरला की वेबसाइट से, तो 900 का हमें टिकट पड़ा था पर हेड। और खाने पीने का भी हमने ऑब्वियसली, तो हम सबको ही पता है कि अगर हम राइड पे जा रहे हैं तो कुछ खा के मत जाओ। हमने कोई ऐसा कुछ खाया भी नहीं था। जब हमने ये सोच लिया था कि अब हम राइड्स पे अब और नहीं बैठेंगे, तब हमने थोड़ा बहुत खाया था शाम के टाइम। और एक चीज़ और मुझे आप लोगों को बतानी थी कि वो जो मैंने बैच वाली बात बताई थी, उस चीज़ को जरूर याद रखना। हमें भी बड़ी दिक्कत हुई थी वीडियो लेने में, पर आपने वीडियो देखा, आई होप आपको पसंद आया हो। वो जो रोलर कोस्टर का जो वीडियो है, वो बाय गॉड, उसमें तो समझ ही नहीं आ रहा था कहाँ से जा रहे हैं, कहाँ से आ रहे हैं। तो ये सब चीज़ें। और हाँ, एक चीज़ और, हम वाटर राइड्स में नहीं गए क्योंकि इसी वायरस की वजह से, क्योंकि हमें सेफ नहीं लगा। राइड्स फिर भी हम गए, हमने सेफ्टी का ध्यान रखा, बट वाटर राइड्स हमने नहीं किया। जब ये सब ये वायरस वगैरह खत्म हो जाएगा होपफुली, तब हम जाएंगे वाटर राइड्स के लिए। बट कई सारे नए राइड्स इसमें ऐड हुए हैं, जैसे कि जो रोलर कोस्टर है और जो स्प्लैश वाला है राइड, वो सब न्यू है राइड्स। ये पहले नहीं थे, ये राइड्स नया ऐड हुए हैं, जो कि बहुत अच्छे थे। मैं आप लोगों को वाकई में सजेस्ट करूंगी, प्लीज प्लीज जाएं वंडरला और मजे करें, जो कि आज हमने करा। इट वॉज लाइक अ फन डे, और ये दिन, आज का दिन हम कभी नहीं भूलेंगे, इतना अच्छा दिन था। एंड आई होप आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो। कुछ इन्फॉर्मेशन अगर आपको वंडरला के बारे में चाहिए, वो आपको मिला हो। अगर आपको इस वंडरला से रिगार्डिंग आपको कुछ भी क्वेरी हो, कुछ भी अगर आप पूछना हो चाहते हो, जानना चाहते हो, तो आप कमेंट में ड्रॉप कर सकते हैं अपना मैसेज, मैं डेफिनेटली रिप्लाई करूंगी। सो अगर आपको मेरी वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो, तो डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल। मिलती है एक और नए वीडियो के साथ। टिल देन, बाय बाय।